ଦେଖ ସୌର ଚୁଲା ଉପରେ ଯେଉଁ କଥାଟା ଅଛି ଲାଗୁଛି ଛୋଟିଆଟେ, ଇଏ ତ ସହଜଟା ବହିରେ ସିଧା ସିଧା ଲେଖା ହେଇଛି, ତାକୁ ପଢ଼ିଦେବା ବୁଝିଦେବା ନାହିଁ। ଏହା କେଉଁ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ, ସୌର ଚୁଲା କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ ଅଂଶ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଠିକ୍ସେ ମନେ ରଖିବା ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ, ନିଶ୍ଚିତ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ସବୁ କିଛି ମନେ ରହିଯିବ। ଏବଂ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ସୌର ଚୁଲାର ତିନୋଟି ଅଂଶ ଅଛି, ଆଧାର ପାତ୍ର, ତାପଶୋଷୀ ଆଚ୍ଛାଦନ, ପ୍ରତିଫଳକ। ତ ସେ ତା ବିଷୟରେ ତ ଲେଖା ହେଇଛି ବହିରେ, ଆରାମସେ ଦେଖିଦେବା ଶିଖିଦେବା, ନାହିଁ ସେ କଥା ନୁହେଁ। ସେଥିରେ ଗଠନ ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟ ଲୁଚିକି ରହିଛି, ମୁଁ ଗଠନକୁ ଅଲଗା କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଅଲଗା କରିକି ପୁରା ନୋଟ୍ସର ସହିତ ଏମିତି ବୁଝେଇବି, ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ନିଶ୍ଚିତ ଲଙ୍ଗ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଶିଖିଦେବ, ପରୀକ୍ଷାରେ ପଡ଼ିଲେ 100% ମାର୍କ ରଖିପାରିବ। ସୌର ଚୁଲାର ବିଷୟରେ ଯେଉଁଠି ଲେଖିଛି ବହିରେ, ସେଠି ଆଧାର ପାତ୍ର, ତା ଭିତରେ ପୁଣି ପାତ୍ର ମାନ ଥାଏ ଏମିତି ଲେଖିଛି, ତାପରେ ସେଠି ତାପଶୋଷୀ ଆଚ୍ଛାଦନ କଥାରେ ବି ଆଧାର ପାତ୍ର କଥା ପୁରେଇଛି, ତ ଏମିତି କନଫ୍ୟୁଜିଂ କରିଛି ଟିକେ। ମୁଁ ସବୁଗୁଡ଼ାକୁ ପୁରା ପାର୍ଟ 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 କ୍ଲିୟର କରିକି ଏମିତି ବୁଝେଇବି, ପୁରା ସବୁ ଜିନିଷ କ୍ଲିୟର ହେଇଯିବ, ଏବଂ ପୁରା ଆରାମସେ ବିନା ବହିକୁ ଦେଖିକି ତମେ ଲେଖିପାରିବ, ଲଙ୍ଗ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହଉ କି ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହଉ, ଯାହା ବି ପ୍ରଶ୍ନ ପଡ଼ୁ। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନିଶ୍ଚିତ ଦେଖିଚାଲ। ହ୍ୟାଲୋ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ରମଜାନ ସାର୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ସମସ୍ତଙ୍କର ପ୍ରିୟ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଲର୍ନ ଓଡ଼ିଶା ଲର୍ନକୁ। ଦେଖ, ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ଜୀବ ବିଜ୍ଞାନର ଅଷ୍ଟମ ଅଧ୍ୟାୟ ଯେଉଁଟା ଶକ୍ତିର ଉତ୍ସ ବା ସୋର୍ସେସ୍ ଅଫ୍ ଏନର୍ଜିର ଡିସ୍କସନ୍ ଚାଲିଛି, ତ ଆଜି ଯେଉଁ ପାର୍ଟଟାକୁ ମୁଁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି ସେଟା ହେଉଛି ସୋଲାର କୁକର୍ ବା ସୌର ସେଲ୍। ଦେଖ, ସୌର ସେଲ୍ ବା ସୋଲାର କୁକର୍ଟା ଲାଗୁଛି ସହଜଟେ, ଖାଲି ଲେଖା ହେଇଛି ବହିର ସେତିକି ସେତିକି ତ ଅଛି, ତାକୁ ପଢ଼ିଦେବି କ'ଣ ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବି। ଦେଖ, ମନେ ରଖ ଯେ ମୁଁ ମନେ ରଖେଇଦେବି, ମୋର ସବୁବେଳେ ମୁଁ ଏଇ ଗୋଟିଏ କଥା କହେ ଯେ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ମନେ ରଖେଇଦେବି, ଏବଂ ଏହାକୁ ଏମିତି ସରଳ ଭାବରେ ବୁଝେଇବି ଅଟୋମେଟିକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଶେଷବେଳକୁ ମନେ ରହିଯିବ। କାହିଁକି ନା ଦେଖ, ଯେ ଗଠନ କାର୍ଯ୍ୟ କଥା ଆମେ ପଢ଼ିବା, ଦେଖ ଗଠନ କାର୍ଯ୍ୟ ମୁଁ ଅଲଗା ଅଲଗା କରିଦେଇଛି ଏବଂ ପ୍ରତି ଅଂଶର ନାମକୁ ଲେଖିଛି ତାର ଗଠନ କାର୍ଯ୍ୟ। ଦେଖ, ଗଠନ କାର୍ଯ୍ୟ ଅଲଗା ଅଲଗା ହେଲେ ଅଟୋମେଟିକ୍ ମନେ ରହିଯିବ ମନ ଭିତରେ। ଆଚ୍ଛା, ତାପରେ କେଉଁ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ, କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ଏମିତି ପୁରା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଟର୍ମ ମାନେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପଏଣ୍ଟ ସହିତ ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ମାନେ ପୁରା ଏକଦମ ପ୍ଲାନିଂର ସହିତ ଫର୍ମାଟ୍ଟା ବନା ହେଇଛି, ତାକୁ ଖାଲି ମୁଁ ବୁଝେଇଦେବି, ଅଟୋମେଟିକ୍ ମନେ ରହିଯିବ। ଚିତ୍ର ତମ ବହିରେ ଅଛି, ଚିତ୍ରକୁ ବି ଲକ୍ଷ୍ୟ କରେ, ଏଇ ଯେଉଁ ଚିତ୍ର ଆସୁ ଏଇଟା ସୌର ଚୁଲାର ଚିତ୍ର, ତ ଇଏ ଚିତ୍ରକୁ ବି ମଝିରେ ମଝିରେ ମୁଁ ଦେଇକି ପୁରା ବୁଝେଇଦେବି। ଭିଡ଼ିଓକୁ ନିଶ୍ଚିତ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିବ ମୋର ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ, ଠିକ୍ ଅଛି? ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କର, ବାର ବାର ମୁଁ କହୁଛି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଟିକେ ଲାଇକ୍ କର ପ୍ଲିଜ୍, ମୋର ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଏଇଟା। ଆଚ୍ଛା ଦେଖ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ବୁଝିବା, ସିଧା ସିଧା ଡାଇରେକ୍ଟ ଯିବା ଯେ ସୌର ଚୁଲା କେଉଁ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ। ଦେଖ, ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ କଳା ପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ, ଧଳା ପୃଷ୍ଠ ସବୁକୁ ପ୍ରତିଫଳିତ କରିଦିଏ। ଦେଖ, ମୁଁ ସେଇଥିପାଇଁ ଆଗରୁ ବି କହିଛି, ବ୍ଲାକ୍ ସର୍ଫେସ୍ ଇଜ୍ ଦ ବେଷ୍ଟ ଅବଜର୍ଭର୍ ଆଣ୍ଡ ହ୍ୱାଇଟ୍ ସର୍ଫେସ୍ ଇଜ୍ ଦ ବେଷ୍ଟ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟର। ତା ମାନେ କଳା ପୃଷ୍ଠ ହେଉଛି ଉତ୍ତମ ଅବଶୋଷକ, ଧଳା ପୃଷ୍ଠ ହେଉଛି ଉତ୍ତମ ପ୍ରତିଫଳକ। ଧଳା ପୃଷ୍ଠ ଠାରୁ କଳା ପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ଆମର କ'ଣ କରେ ନା ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ। ଏଇ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ ଇଏ ସୌର ଚୁଲା ବା ସୌର ଜଳ ଉତ୍ତାପକ ମଧ୍ୟ ଏଇ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ। ସୌର ଜଳ ଉତ୍ତାପକ ବା ସୋଲାର ୱାଟର୍ ହିଟର୍, ଜଳକୁ ଯେଉଁ ସୌର ଶକ୍ତି, ସୌର ତାପ ଦ୍ୱାରା ଜଳକୁ ଉତ୍ତାପ କରାଯାଏ, ସେ ବି ଏଇ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ। ସିଧା ସିଧା ନୀତିଟା କ'ଣ ନା, ଧଳା ପୃଷ୍ଠ ଠାରୁ କଳା ପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ। ଦେଖ, ଧଳା ପୃଷ୍ଠ କ'ଣ କରେ ନା, ସବୁ ଆଲୋକର 7ଟି ବର୍ଣ୍ଣକୁ କ'ଣ କରେ, ପ୍ରତିଫଳିତ କରିଦିଏ। ତ ସେ ଆଲୋକକୁ ମାନେ ଅବଶୋଷିତ କରିକି ରଖିପାରିଲା ନାହିଁ, ତ ତାପ ଅବଶୋଷିତ ହେବ କେମିତି? କିନ୍ତୁ କଳା ପୃଷ୍ଠ କିଛି ବି ବର୍ଣ୍ଣର ଆଲୋକକୁ ପ୍ରତିଫଳନ କରେ ନାହିଁ, ସବୁ ସେ ଅବଶୋଷଣ କରିନିଏ। ତ ନୋ ଡାଉଟ୍ କଳାପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ ଧଳାପୃଷ୍ଠ ଠାରୁ। ସିଧା ସିଧା ଧଳାପୃଷ୍ଠ ଠାରୁ, ଧଳାପୃଷ୍ଠକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିଫଳନ କରୁଥିବା ପୃଷ୍ଠ କହନ୍ତି, ଏକ ମନେ ରଖିବି ଲେଖିଦେଇଛି ଯେ ଧଳାପୃଷ୍ଠ ଠାରୁ କଳାପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ, ଧଳାପୃଷ୍ଠ ଠାରୁ କଳାପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ। କ୍ଲିଅର ହେଲେ, କଳାପୃଷ୍ଠ ଅଧିକ ତାପ ଅବଶୋଷଣ କରେ, ସେଇଥିପାଇଁ ତ ତାର ସବୁ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ କଳା ରଙ୍ଗର ଆଚ୍ଛାଦନ ଦିଆଯାଇଥାଏ, କଳା ରଙ୍ଗ କାହାର, ସୌର ଚୁଲାର, ବୁଝେଇବି ଗୁଟୁଟି କହିକି। ଆଚ୍ଛା, ତ ଏଇ ନୀତି ଉପରେ ଆଧାରିତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏକଥା ମନେ ରଖ। ଦେଖ, ଏଇ ପ୍ରକାର ଲେଖିଦେବା ପୁରା 100% ମାର୍କ ପାଇଯିବ। ଯଦି ଲଙ୍ଗ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଡ଼ିଥିବ ପୁରା ଫୁଲ୍ ମାର୍କ, 4 ମାର୍କର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଡ଼ିଥିବ 4ରୁ 4 ପାଇବ, କିଛି ବି ମାର୍କ କଟିବ ନାହିଁ, ପୁରା ସବୁ ଜିନିଷକୁ ସାଇଜ୍ କରିକି ଲେଖିଛି। ତାପରେ ଦେଖ, ସୌର ଚୁଲା କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ୟାକୁ ବୁଝ, ଯେ ଯେଉଁ ଉପକରଣ ଦ୍ୱାରା ସୌର ତାପରେ ରୋଷେଇ କରାଯାଏ ତାକୁ ହିଁ ସୌର ଚୁଲା କହନ୍ତି। ସିଧା ସିଧା ସୌର ଚୁଲା ମାନେ ଯେଉଁ ଉପକରଣ ଦ୍ୱାରା
सौर तापर रोसई करा जाए। देखो सौर चूला चूला माने तो रोसई करा जाए निश्चित बुझीगले। सौर चूला कहीं कहते ना सौर ताप को व्यवहार कर रोसई करा जाए। देखो माने उत्ताप पाइबापी से अलग कौन प्रकार निर आवश्यक पड़े ना, कौन गैस जाली की निया सृष्टि करा जाए, काठ जाली की निया सृष्टि करा जाए, कोईला जाली की निया सृष्टि करा जाए, कि विद्युत शक्ति द्वारा उत्ताप सृष्टि करा जाए, सीधा सौर तापर उत्तापर रोसई कार्य हो जाए। तो सीधा कथा बुझे कौन ना क्या कहा जाए सौर चूला ना जो उपकरण द्वारा सौर तापर रोसई करा जाए, सीधा सीधा जो उपकरण द्वारा सौर तापर रोसई करा जाए से ही उपकरण को सौर चूला कहा जाए। ठीक अच्छे अच्छा तो ये कौन करे ना सौर सौर ताप सीधा सड़क रोसई द्रव्य को गरम करे। सौर ताप बा सूर्यर उत्तापटा सीधा सड़क रोसई द्रव्य को गरम करे, फल रोसई काम हो जाए। ठीक अच्छे तो ये दुटा पॉइंट खाली मन रखद क्या कहा जाए किए सीधा सड़क रोसई द्रव्य गरम करे, सौर ताप सीधा सड़क रोसई द्रव्य गरम करे। तापर आसला बर्तमान इम्पोर्टाट पार्ट कौन ना सौर चूलार विभिन्न अंश विषय में जार गठन कार्य बुझे। गठन कार्य एमती बुझ चलो तीन टी अंश अच्छे किसी कष्ट ना। देख तीन टा अंश है आधार पात्र गोटे अंश, ताप शोषी आच्छादन गोटे अंश, प्रतिफलक गोटे अंश। ठीक अच्छे देख फास्ट जीवा आधार पात्र पाक चित्र को मझे मझे लक्ष्य कर। देख आधार पात्र फास्ट गठन तापर कार्य कथा कह। देख आधार पात्र गुड़िकर माने आधार पात्र भितर बहुत पात्र थाए हेला एक कथा को बुझियो मु कहिबि सेपटे जे पात्र गुड़िकर बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप दिया जाए। सीधा कथा गठन किछि नै एटी पात्र तो पात्र जे कोनोसी द्रव्य को धारण करियो जे से होउछि पात्र आधार पात्र जोथिरे रोसई द्रव्य जल इत्यादि रखा जाए हेला। अच्छा तहार गठन जदि देखिबा आमे कोन ना तार बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप दिया जाए। देखो बाहर पाख चित्र को लक्ष्य करियो बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप काई कि दिया होची ना अधिक ताप अवशोषण करिया पई काई नाम जानि गले ना कला पृष्ठटा धळा पृष्ठटा अधिक ताप अवशोषण करे। तो सीधा कथा जे आधार पात्र रे थिबा पात्र गुडीकर बाहर पाख कु कला रंग रंगरे रंगीन करा जाए माने कला रंग बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप दिया जाए कारण अधिक ताप अवशोषण करिबा पई। तो सीधा मन रखियो पात्र गुड़िकर बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप दिया जाए कहीं अधिक ताप अवशोषण करिया पई गला ये गठन। एबे आधार पात्र कार्य आस देख एथिरे जल व रंधा द्रव्य रखिबा पई पात्र गुड़िक थाए पात्र मान थाए। तो आधार पात्र पूराटा बड़ बड़टा पूराटा ता भितर पुनी छोट छोट पात्र गुड़िक थाए जो थिरे कोन हुए ना जल व रंधा द्रव्य रखा जाए छोट छोट पात्र गुड़िक रे। ठीक अछि तो आधार पात्र रे जल व रंधा द्रव्य रखापी पात्र गुड़िक थाए क्लीयर हेले। एबे देख यह कौन करे ना आधार पात्र रंधा द्रव्य धारण करे आउ ताप अवशोषण दुटा यार मुख्य कार्य रांधापी द्रव्य को से धारण करे एवं ताप अवशोषण करे कला रंगर प्रलेप दिया ताप अवशोषण करे से छोट छोट पात्र मान रोचे से रंधा द्रव्य को धारण करे यही तो कथा सीधा सीधा बुझीगले रंधा द्रव्य धारण करे ताप अवशोषण करे। एवं आस ताप शोषी आच्छादन। अच्छा देख ताप शोषी आच्छादन टा एक्चुअली जोटा काचर कभर हो ना से हूँ ताप शोषी आच्छादन कितु ता पूर्व कौन लिखी देख जे गठन कथ कौच आधार पात्र भितर पार्श्व कला रंगर प्रलेप दि जाए ये कथा को ध्यान दि आधार पात्र पॉइंट रे आम कहले पात्र गुड़िकर बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप दि जाए पात्र गुड़िकर बाहर पाखरे कला रंगर प्रलेप दि जाए। देख एमती टोटालटा है आधार पात्र या भितर पुणी छोट छोट जो पात्र अच्छी ये गुड़ा हूँ माने ये टोटालटा आधार पात्र ता भितर पात्र मान थाए मुझे कहनी आधार पात्र रे पात्र मान थाए जो पात्र मान माने पात्र गुड़िक जल और रंधा द्रव्य धारण कर जल और रंधा द्रव्य थाए टोटालटा है आधार पात्र क्लीयर हो। अच्छा तापर एटी कही कौन ना आधार पात्र रे छोट छोट पात्र गुड़िकर बाहर पाखे कला रंग दि जाए ये कला रंग एमती कला रंग दि जाए एवं कौच आधार पात्र भितर पार्श्व कला रंग दि जाए। देख यहाँ है आधार पार्श्व तार ये भितर पार्श्व ये कला रंग पुणी दि जाए। ठीक अच्छे अच्छा सब उद्देश्य से अधिक ताप अवशोषण करने तो आधार पात्र भितर पार्श्व कला रंग दि जाए और ऊपर पाखे एमती गोटे काचर कण दि जाए ना फलक दि जाए काच फलक द्वारा आवृत कर। देख ताप शोषी आच्छादन जो काचर मानने फलकटा जोटा आच्छादन करके रखी घोड़ी रखी से सहित आधार पात्र भितर पार्श्व जो कला रंग दि जाऊँगी भी ताप शोषी आच्छादन कहवा तमें ताप को शोषण करने जो व्यवस्था कराई से ताप शोषी आच्छादन। देख गोटे कथा काच दि जाइए काच कहीं दिखाई ना ताप बाहर को बाहर की जापर ना आर आधार पात्र भितर पार्श्व कहीं कला रंगर आच्छादन दि जाइए कला रंगर प्रलेप दि जाइए से भी ताप को अवशोषण करने तो सिंपल कथा ताप शोषी आच्छादन कहले से काचर कभरटा प्लस आधार पात्र भितर पार्श्व कला रंगर आच्छादन ये सब कथा को
बुझिबो। देख तो आधार पत्र पत्रर भितर पार्श्वर कला रंगर प्रलेप दि जाए सी भी तापसी आच्छादनर पार्ट्रे जा यार उपरी भाग को काच फल आवृत करके रखा जाए था। गठन बुझीगले कार्य को आस पत्र द्वारा अवशिष्ट ताप सहजरे काचर आवरण बाहर को जापे ना। देख ताप अवशोषित होगा कला रंगर आच्छादन दिगला ताप अवशोषण है तापर काच जो देखा कौन करा से जो उत्ताप को बाहर को छाड़े ना अर्थात पत्र द्वारा अवशोषित ताप सहजरे काच आवरण बाहर को जापे ना काच आवरण को क्रस करके बाहर को जापे ना फल कौन हुए ना पत्र भितर पार्श्व तापमात्रा वृद्धि पाए रोसे कार्य हो जाए उद्देश्य रहा रोसे कार्य उत्ताप को बढ़े कि रोसे कार्य करेंगे यही तो कथा है फल पत्र भितर पार्श्व तापमात्रा वृद्धि पाए रोसे कार्य हो जाए आस प्रतिफलक देखिए यहाँ टी इम्पोर्टा कथ अच्छी प्रतिफलक कौन अवतल दर्पणर प्रतिफलक मु भौतिक विज्ञान पढ़ला बेले अवतल दर्पणर व्यवहार बेले कही सौर चूलार जो प्रतिफलक व्यवहार करा से अवतल दर्पण देख गठन को बुझ आगे जे एलुमिनियम बा काचरे तयारी अवतल प्रतिफलक लगी था एलुमिनियम धातु रे तयारी मध्य प्रतिफलक हो पार अवतल दर्पणर प्रतिफलक अवतल प्रतिफलक कहीं एलुमिनियम पृष्ठ पूरा चिकण मिश्रण रही सूर्य शक्ति को प्रतिफलित कर सूर्य रश्मि को ठीक अच्छे देख एलुमिनियम प्रतिफल लगे काचरे तयारी प्रतिफलक लगे अच्छा यार भितर पृष्ठ अति मिश्रण होता है कहीं अधिक प्रतिफलन अधिक प्रतिफलन तार भितर पाखटा अत्यधिक मान अधिक मिश्रण कराए ठीक अच्छे सीधा कथा के एलुमिनियम काचरे तयारी अवतल प्रतिफलक मन रखियो अवतल प्रतिफलक आ भितर पृष्ठ अति मिश्रण कराई था अधिक प्रतिफलन एवं देख कार्य को देख सूर्य किरण को केन्द्रीभूत कर आधार पात्र को पकाए देख ये अवतल प्रतिफलक जो लगला एमती अवतल प्रतिफलक लगला सूर्यर आलोक रश्मि पड़े ता केन्द्रीभूत हो कि रंधा द्रव्य मान पात्र पड़ी थाए ठीक अच्छे तो सूर्य किरण को केन्द्रीभूत कराए केन्द्राभिमुखी दर्पण कहती क्या अवतल दर्पण को तो केन्द्रीभूत कराए सूर्य किरण को केन्द्रीभूत कराई आधार पात्र पका जाए केन्द्रीभूत करके आधार पात्र को पकड़े आधार पात्र रोसे द्रव्य गुड़ गरम हम उत्तापर गरम हेले रोसे हो अच्छा देख ये आउ गोटे कथा मुझे डबल स्टार मारिक लिखीदी मन रखे सूर्य किरण को सीधा सड़क आधार पात्र को पका जाए पारे अर्थात बिना प्रतिफलक सीधा सड़क सूर्य किरण को आधार पात्र को पका जाए पारे ये कथा भी टी मन रखे मुझे डबल स्टार मारे लिखीदी अच्छा देख सूर्यर अवस्थान अनुसार यह विभिन्न दिग्वे घूराई सूर्य किरण को आधार पात्र फोकस कर देख उद्देश्य रोचे सूर्य किरण को आधार पात्र भितर को फोकस करवा उचित मान दरकार आवश्यक अच्छी तो सूर्यर दिग सका बेले सूर्य पूर्व दिगरे रोचे दीपर उपरक रोच बेलवेली पश्चिम दिगक रोचे तो एमती विभिन्न समय सूर्यर दिग बदलू तो से दिग बदल अनुजाई आधार पात्र दिग को बदल आधार पात्र नुह सरी आधार जो मैंने प्रतिफलक अवतल प्रतिफलक प्रतिफलक दिग को बदल एमती आम रखा जमीक से सूर्य किरण को आधार पात्र फोकस कराइब ठीक अच्छे तो सूर्यर अवस्थान अनुजाई प्रतिफलक को विभिन्न दिग्वे घूराई सूर्य किरण को आधार पात्र को फोकस कराए फल कौन हुए ना आधार पात्र तापमात्रा बढ़े सूर्य किरण को फोकस करागला आधार पात्र तापमात्रा बढ़ो और अधिक तापमात्रा रोसे द्रव्य गरम होसे होपम्रा अधिक है रोसे द्रव्य गरम है रोसे काम सरगला सरला।